नमस्ते। आजकल बच्चों में कोल्ड कफ की दिक्कत चली हुई है, जिसके लिए कि हम एक ऑर्गन क्लियर ट्रीटमेंट रहता है, जिससे बच्चों को सांस लेने में अगर परेशानी आती है तो उसमें बहुत ही आराम मिलता है। ये देखते हैं ऑर्गन क्लियर ट्रीटमेंट देते कैसे हैं। चाहे छाती में कितना भयंकर दर्द हो, चाहे कफ जम रहा हो, ऐसे 5 बार रब करना है। धीरे धीरे हाथ को खिसकाते हुए लेके जाएंगे नीचे की तरफ। चाहे सांस में प्रॉब्लम हो, चाहे अस्थमा की दिक्कत हो, उसके बाद फिर ऐसे नीचे से फिर ऊपर की तरफ, फिर इधर साइड से एक ही जगह 5 बार हाथ को घुमाना है। ऐसे करते हुए लेके जाएंगे। फिर ये ट्रीटमेंट कोई भी घर बैठे दे सकता है।